गांव के बाहर खेतों में एक गाय घास चर रही होती है। खेल खेल में वह धीरे धीरे नदी किनारे चली जाती है। तभी झाड़ियों में छिपा एक खूंखार बाघ उस पर नजर गड़ाए बैठा होता है। भूख से तड़पता बाघ अचानक गाय पर हमला कर देता है। गाय डर के मारे जोर जोर से रंभाने लगती है। आवाज सुनकर पास ही लकड़ियां काट रहा किसान चौंक जाता है। वह तुरंत कुल्हाड़ी और जलती मशाल लेकर दौड़ पड़ता है। बाघ गाय को दबोच ही लेता है कि तभी किसान वहां पहुंच जाता है। किसान हिम्मत जुटाकर मशाल बाघ की तरफ लहराता है। आग की तपिश और किसान की बहादुरी देखकर बाघ गुस्से से दहाड़ता है और डरकर जंगल की ओर भाग जाता है। किसान गाय के पास जाकर देखता है, वह घायल है मगर जिंदा है और उसे ठीक करने के लिए चाहिए सिर्फ आपका एक लाइक और सब्सक्राइब।